অপারেশন সিনে অপারেশন সিন্দুর নামটা দিয়েছিলেন পলিটিক্যালি এটাকে ক্যাচ করবার জন্য একসময় নিজেকে চালা বলে দাবি করে ঘুরে বেড়াতেন এখন আবার বলছেন সিঁদুর বেচবেন সিঁদুর এভাবে বেচা যায় না সিঁদুরটা মা বোনদের আত্মসম্মান ইজ্জত আর পাকিস্তান সময় ঘুস করকে মারা हम युद्ध नहीं चाहते अगर हमारा देश को कोई युद्ध में अटैक ना करे हम तो शांति चाहते हैं लेकिन आप जान बुझ के आज तक जंगी लोगों को क्यों नहीं कर पाया पश्चिम बंगाल के पूरे एजुकेशन सिस्टम को बर्बाद किया जा रहा है এডুকেশন সিস্টেম আপনি তো বরবাদ করার জন্য বসে আছেন আপনি বরবাদ বাংলার শিক্ষা ভেঙে দাও বাংলার স্বাস্থ্য দাও আর আপনার আপনার বন্ধু এজেন্সি আছে বলছি না আপনারা সবাই জানেন এজেন্সি দিয়ে লোককে ভয় দেখাও এটা বড় করাপশন নয় যারা বর্ডার পায়ে তারা স্মাগলিং করে আর দোষটা হয় পলিটিক্যাল লোকেদের আয়নায় নিজের মুখটা দেখেছেন কখনো নাকি ভাবেন আপনি বললেন টেলিফোনটারে পরে আর সবাই আপনার কথায় সব বিশ্বাস করলো আমরা তো লাস্ট পার্স করব না কারণ আপনাকে যে বিশ্বাস করবে সেই যাবে বিজেপির একজন এমপি কি বলেছেন যে মহিলাদেরই উচিত ছিল সন্ত্রাসবাদীদের দমন করা মহিলারা করতে পারেনি তারা ইজ্জত নষ্ট করেছে বা এই ধরনের কিছু একটা বলেছে সম্মান নষ্ট করেছে যাদের দলের এমপি কে শাসন করবার ক্ষমতা নেই যে দলের এমপি মহিলাদের অসম্মান করে তাদের নেতা প্রধানমন্ত্রীর উচিত তাকে প্রথম স্যাক করা তারপরে তিনি এসব কথাগুলো বলবেন ওনার মুখে এসব কথা শোভা পায় না মোদিজি কো এ বা শোভা নেই হতা শোভা নেই পাতা উন দেশ কে প্রধানমন্ত্রী বিজেপি কে বি लेकिन उन्होंने बंगाल में आके ऑपरेशन सिंदूर किया ऐसा ऑपरेशन बंगाल करेगा इसका मतलब टेररिस्ट का साथ और बंगाल का मिट्टी का को मिला दिया बंगाल का मिट्टी का इज्जत को मिला दिया बंगाल का माँ बोन का सम्मान को मिला दिया क्या सोचता है उन्होंने कि जो भी मर्जी हो कर सकता है जो भी मर्जी बोल सकता है हम देश को सम्मान करते हैं लेकिन आत्मसम्मान विसर्जन नहीं करता है हमारा पार्टी का एम पी भी आज देश के लिए बाहर में जाके विदेश में जाके चिल्लाता है और उन्होंने आके बंगाल में आके बंगाल को गाली देते हैं बंगाल को सम्मान को गाली देता है बंगाल को इज्जत लेके खेल, खेल कूद करते हैं और ऑपरेशन सिंदूर का ऑपरेशन बंगाल बार करेगा इतना हिम्मत है तो काल इलेक्शन करके करिए हम पेयर है सब एजेंसी तो उनका हाथ में है उन्होंने करप्शन का बात किया है पहले उनको पूछिए आपका करप्शन क्या है आपका जो स्टेट है उसको करप्शन तो ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा ऐसी ज्यादा है अगर दो एक चीज में कोई जगह पे कोई करप्शन होता है भी तो गवर्नमेंट उसको खिलाफ में एक्शन लेते हैं एक्शन लेना कार्रवाई करना हमारा काम है आप कहिए तो आप तो जर्नलिस्ट है कोई जर्नलिस्ट के अंदर में अगर कोई कंप्लेन आए करप्शन का तो मैनेजमेंट कैन टेक एक्शन लाइक दिस गवर्नमेंट इज ऑल्सो अगर कोई करप्शन आए तो हम एक्शन लेते हैं लेकिन मोदी जी जब आपका गुजरात में टेरोरिस्ट पाकिस्तान के लेके काम करता है माफी पाकिस्तान को मदद करने के लिए मध्य प्रदेश में पाकिस्तान को मदद करने के लिए काम करते हैं तब आपको क्या बहाना रहते हैं क्या प्रोटेक्शन आप देते हैं अगर बंगाल में ऐसी चीज होता वो तो आप जानबूझ के जाके डेकोरेशन करके करते हैं पहले प्लान करके जैसे संदेश खाली में किया जैसे मामला में किया जैसा मुर्शीदाबाद में किया ऐसे तो हजारों गुंडा आपने किया है एनआरसी को लेके कितना गोली चलाया एनपीआर को लेके कितना हुआ दिल्ली में कितना लोगों को मारा बड़ा बड़ा बात करते हैं आसाम गवर्नमेंट को क्यूँ कहना पड़ा की हम सिटीजन को हाथ में राइफल दे देंगे एक कोई लॉ एंड ऑर्डर कोई हाथ में ले सकता है ये आपका पार्टी का काम है न आपका गवर्नमेंट का काम है बड़ा बड़ा बोलियां उड़ाते हैं बड़ा बड़ा बात चर्च करते हैं मैंने तो सोचा था आप आर्मी को सैल्यूट देने के लिए आएंगे वो तो आपने नहीं कहा आर्मी को सोलिडरिटी करने के लिए आएंगे कि हमारा उत्तर बंगाल में हाँसी मारा जैसा है हासीमारा में अब उतरा इसी के लिए उतरा उधर अलीपुर द्वार जाने के लिए श्रीगुड़ी में हमारा यार बेस है हासीमारा में है कालिम्पोंग में है दार्जिलिंग में है कभी आप सोचा आप तो सिक्किम गया ही नहीं क्यों आप डरते हैं